धन्यवाद करता हूँ सामर्थी मेरे ईश्वर। हम धन्यवाद करता हूँ पिता यीशु मसीह, एक और नए दिन दिखाने के लिए। परमेश्वर धन्यवाद, हम सबकी ज़िंदगी से एक नए दिन को जोड़ने के लिए, अपनी अनुग्रह हमें बनाए रखने के लिए धन्यवाद परमेश्वर। जीवित और सुरक्षित और सलामत रखने के लिए धन्यवाद मेरे पिता। धन्यवाद और धन्यवाद करता हूँ स्वामी कि आपने फिर से मुझे एक नई ज़िंदगी दिया है। परमेश्वर हम दुआ करते हैं आज की सुंदर से समय में पिता, जितने भी लोग, जो भाई बहन जो दूर देशों से इस प्रार्थना में सम्मिलित हैं परमेश्वर, काफ़ी प्रॉब्लम में हैं, जो समस्याओं से घिरे हुए हैं, आज उनके जीवन से वो हर एक समस्या का अधिकार ख़त्म हो। निश्चय इनके जीवन में शांति, आशीष और अनुग्रह बनी रहे। हर एक बीमारी शैतान को मैं यीशु के नाम से फायर करता हूँ। बीमारियाँ, दुर्बलताएँ, अंधकार छोड़ इनके जीवन को निकल के बाहर हो जाए। परमेश्वर जो काफ़ी प्रॉब्लम को झेल रहे हैं, आर्थिक तंगी को झेल रहे हैं, इनके पास कोई सलूशन नहीं है निकलने के लिए परमेश्वर, आज निश्चय इन्हें उपाय बता परमेश्वर, ये तेरे बताए हुए वचनों पर चल सके और ये पाप के मार्गों से, अंधकार से, बुराई से, कर्जे से, नशे से आज़ाद होने पाए। निश्चय इनके जीवन से सारे पाप के अटैक खत्म हो, सारी बीमारी के अटैक खत्म हो, हर एक दुष्टात्मा का अटैक खत्म हो। यीशु के नाम से भाई बहन आज़ाद रहे परमेश्वर। हम प्रार्थना करता हूँ जिनके लीवर इन्फेक्शंस है, किडनी इन्फेक्शन है, जो है पथरियाँ हैं, किडनी में पथरियाँ हैं, आदि तमाम प्रकार की समस्याओं से घिरे हुए हैं, निश्चय परमेश्वर आज इन्हें आज़ादी दे प्रभु। आज ये आज़ाद हो सकें, तेरे अनुग्रह के कारण ये आज़ाद होने पाए प्रभु। तेरे एक अनुग्रह इनके लिए काफ़ी है परमेश्वर। आज इनके जीवन को सारी बीमारियां छोड़ के निकल जाए। मैं तेरा वचन कहता है प्रभु, मत्ती 18 अध्याय 18 वचन पे लिखा है कि मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जो कुछ तुम मेरे नाम से पृथ्वी पर बांधेगा स्वर्ग में बंधेगा, और जो कुछ तुम मेरे नाम से पृथ्वी पर खोलेगा स्वर्ग में खुलेगा। अभी हम इनके जीवन से सारे शैतान को, बीमारी को बांध देता हूँ मत्ती 18 अध्याय 18 वचन के अनुसार, और इनके जीवन के ऊपर आशीष बोलता हूँ परमेश्वर। मैं प्रार्थना करता हूँ परमेश्वर, हर एक टाइफाइड की बीमारी ख़त्म हो, हर एक टीबी की बीमारी ख़त्म हो, अभी से इनके जीवन से ख़त्म हो सारी समस्या। जिनकी आंखें अंधी है वो देख नहीं सकते परमेश्वर, देखने की चाह में रहते हैं, देखने की लालसा तो करते हैं परंतु देख नहीं सकते। निश्चय परमेश्वर इनकी अंधी आंखें खुले और यीशु के नाम से भाई बहन आज़ाद हो। मैं प्रार्थना करता हूँ बहनों के लिए जिनकी गोद सुनी पड़ी है, जिनकी कोख बंधी है, जिनके पास कोई संतान नहीं है, लोग उन्हें ताना मारते हैं, सताते हैं। हे परमेश्वर, जैसे आपने हन्ना की सुधि लिया परमेश्वर, वैसे आज इस बहनों की भी सुधि ले मेरे पिता। इनकी कोख का बंधन खोले परमेश्वर, इन्हें पुत्र पुत्री दे के आशीष दे यीशु मसीह के नाम में। बेबी ब्लेस होने पाए, बेबी की ब्लेस होने पाए, यीशु के नाम से आज़ाद होने पाए। हर एक शाप टूट जाए इनके ऊपर से। मैं प्रार्थना करता हूँ परमेश्वर अभी से आज़ाद होने पाए। इनके घर परिवार में सुख शांति आशीष सबसे लेकर सर्वदा तक बनी रहे। मैं प्रार्थना करता हूँ, काफ़ी ऐसे परिवार हैं जिनके परिवार में तनाव है, लड़ाई झगड़ा होता है, जिनके पति पत्नी के जीवन में कड़वाहट है, तनाव है, यीशु के नाम से पति पत्नी के जीवन से तनाव, कड़वाहट खत्म हो। इनके पति पत्नी के जीवन में एकता शांति रहे, इनका परिवार आशीषों का परिवार होने पाए। इनके परिवार से वो दुख दर्द, वो कड़वाहट, वो तनाव, वो अंधकार खत्म हो, इनके परिवार को छोड़ के निकल जाए। इनके परिवार में शांति और आशीष रहे। मैं धन्यवाद करता हूँ परमेश्वर कि आपने मेरे सुना है। जो काफ़ी बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं प्रभु, बार बार एग्ज़ाम दे रहे हैं, फेल हो जा रहे हैं, आप तक उन्हें कोई रिजल्ट अच्छा नहीं आ रहा है, निश्चय परमेश्वर आज इस प्रार्थना के जरिए, प्रार्थना को सुनने से इनके जीवन से बंधन टूट जाए, बंद आशीष खुल जाए और उनका रिजल्ट अच्छा है परमेश्वर, अच्छे मार्ग से आए पिता, और अच्छे मार्ग से आए परमेश्वर, और ऊंचाई पे जाने पाए। मैं धन्यवाद करता हूँ परमेश्वर, जो काफ़ी बच्चे काफ़ी परिश्रम कर रहे हैं लेकिन कामयाब नहीं हो पा रहे हैं, हार्ड स्ट्रगल करने के बावजूद भी वो सक्सेस नहीं हो रहे हैं परमेश्वर, सफलता को नहीं प्राप्त कर रहे हैं। निश्चय आज इस प्रार्थना के दौरान इनके जीवन से सारे बंधन टूटे पिता, और वो प्रभु अपनी सफलता उन्हें मिलने पाए। मैं धन्यवाद करता हूँ कि अपनी मेहनत का सफलता मिले, महिमा तुझे मिले। मैं धन्यवाद करता हूँ, मैं सारी आदर महिमा आपको देता हूँ। इस छोटी सी प्रार्थना को उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से मांग लेता हूँ, आमीन।